हाय गाइस, वेलकम टू ऑल मोबाइल सॉल्यूशन। माय नेम दिलशाद हुसैन। पैकिंग में फाड़ देता हूँ। मोबाइल तो आप देख रहे होंगे कौन सा मैं फाड़ रहा हूँ और कौन सा मॉडल के ट्रेड डाउन में करूँगा। Realme 5 है, ब्लू कलर का है। इसको मैं पैकिंग फाड़ लेता हूँ। 64 GB है, 4 GB रैम है, कलर ब्लू कलर का है, HD प्लस डिस्प्ले है, 6.5 इंच है। ये हटा देता हूँ मैं और पूरा ओपन करके आपको मैं बताता हूँ इसके अंदर क्या क्या मिला है। कवर मिला हो, ट्रांसफ़र कवर है इसके अंदर और कैटलॉग है। तो ये हटा देता, इसकी ज़रूरत तो नहीं, इम्पोर्टेंट नहीं है। मोबाइल का जो फिनिशिंग है, जो पीछे से आप देखोगे तो मैं आपको ओपन पहला करता हूँ। इसके अंदर क्या है, डोंगल और केबल है, माइक्रो USB केबल। अभी देख रहा हूँ वॉल्यूम बटन है और सिम का है। ये स्विच ऑफ बटन दिया है कॉर्नर पे। ये म्यूज़िक चार्जिंग एयरफोन। पीछे खोलने से पहले आपको ये ध्यान देना रहेगा, ये पूरा बैक पैनल जो होता है बहुत सेफ्टी से करना रहता है, क्योंकि जो प्लास्टिक है बहुत नरम प्लास्टिक है। ज़्यादा हीटिंग होगा तो मतलब स्कैन हो जाएगा, वो बराबर प्रॉपर नहीं होएगा। तो आपको फ्लेक्सिबल कार्ड भी लेना उसके लिए। जैसे आपके पास और भी कुछ टूल्स रहेगा तो आप यूज़ कर सकते हो। मैं तो अपना यही यूज़ करता हूँ, फ्लेक्सिबल कार्ड, जो इजी पड़ता है। आपको ज़्यादा करके ध्यान क्या देना रहेगा, कॉर्नर की तरफ ब्लोअर मारना पड़ेगा। कैमरा और जो फिंगरप्रिंट होता है उस पर ध्यान देना रहता है। जैसा मैं अभी खोल रहा हूँ, ठीक है, कॉर्नर की तरफ जैसा आता है ना तो कैमरा आता है साइड में और फिंगरप्रिंट। तो ये जब ओपन होता है तो ध्यान देना। ये निकाल लिया हूँ मैं, ठीक है। ये फ्लेक्सिबल पूरा है, प्लास्टिक हाउसिंग जो पीछे का बैक पैनल। ये पूरा स्क्रू खोलना रहेगा आपको लेंस साइड में। तो ये स्क्रू मैं पहला खोल लेता, फिर मैं बताता हूँ आपको। पूरा स्क्रू खुल चुका है अभी। ओपन करने से पहले आपके साइड में जो रिंग है, टूल्स आपके पास जो भी रहेगा वो आपको यूज़ करना है, जो भी कंफर्टेबल आपको लगता। सिम ट्रे खोल लेना है, क्योंकि खोलने के बाद ही कवर खुलेगा साइड का आपका। डबल सिम कार्ड, मेमोरी कार्ड है। पूरा रिंग ध्यान से देख लो आप, पूरा खोलना है इसको। ज़्यादा पुश नहीं करना है, नहीं तो टूट जाएगा, क्योंकि ये प्लास्टिक का है। ज़्यादा करोगे तो क्रैक हो जाएगा, एकदम सॉफ्ट है। ध्यान से खोलना है। ये 4 स्क्रू है नीचे के, पूरा ओपन करना है। ये ग्रीन कलर का रैप है। ये फिंगरप्रिंट कैमरा 4 दिया है, जो मैंने आपको बताया। पहला मैं फिंगरप्रिंट खोल लेता हूँ मदरबोर्ड खोलने से पहला। ट्यूज़र आपके पास रहेगा तो सेफ्टी रहेगा उसके अंदर आपको। ये नीचे का भी खुल गया स्क्रू, मैं ओपन कर लेता हूँ। एक खाली इसके अंदर स्पीकर है जो म्यूज़िक का रहता है, इसका कनेक्शन देखो यही है। और जो ये मिनी मदरबोर्ड है, इसके अंदर माइक रहता है, एयरफोन रहता है और नेटवर्क केबल रहता। तो मैं ट्यूज़र से पहले नेटवर्क केबल खोल लेता हूँ, उसके बाद ही ये निकलेगा। और साइड में आप देखोगे तो स्ट्रिप भी रहेगा मदरबोर्ड के, वो ध्यान देना रहेगा, नहीं तो क्रैक होने का चांस रहता। तो मदरबोर्ड में निकाल के फिर मैं आपको बताता हूँ उसके अंदर क्या क्या है। एयरफोन का है, चार्जिंग है, माइक है उसके अंदर, ठीक है। और उसके बाद ये साइड में देखोगे तो वाइब्रेशन है। बैटरी जो है वो आपको ग्रीन स्टिकर खींचना है, रिमूव करना है। साइड पे देखोगे 5000 mAh का है। ये फ्लेक्सिबल स्ट्रिप पूरा निकाल देना है कैमरे का और इसका। मदरबोर्ड ऊपर से आराम से सेफ्टी रखना रहेगा, क्योंकि फ्रंट कैमरे में स्टिकर लगा हुआ है गम वाला। केबल निकाल लेना है नेटवर्क का पहला, जब भी निकलेगा मदरबोर्ड। स्विच ऑफ, वॉल्यूम बटन की स्ट्रिप है, स्पीकर है कॉलिंग वाला, HD डिस्प्ले है। मदरबोर्ड की खासियत आप देख लो क्या क्या है इसके अंदर। 4 कैमरा है, मेगापिक्सल इसका 13 है, फ्रंट का 16 है। लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।